हेलो सर, आपका रिलैक्स हो गया हो तो मैं अपनी गाड़ी जरा निकाल लूं यहाँ से। क्या 5 मिनट और? ऐसे मत करो यार, सुनो मेरी बात सुनो। हेलो, अरे सुनो तो सही सर। हेलो, मतलब नहीं उठोगे क्या तुम? बिल्कुल ही बात नहीं सुन रहा है मेरी, बिल्कुल ही बात नहीं सुन। अच्छा, गाड़ी निकाल लूं क्या मैं? प्लीज सुनो। नहीं यार, मुझे स्कूटी से ही जाना पड़ेगा सर, सो रहे हैं अभी।